नमस्कार मित्रों, शब्दों को ध्यान से सुनिए। माधव हर युग में भटके अर्जुन को गीता उपदेश देकर धर्म की सीख देते हैं। अधर्म के विरुद्ध धर्म का पाठ पढ़ाते हैं। यह कर्म तुम्हारा है, ये धर्म तुम्हारा है, पार्थ मुझ पर छोड़कर आसक्त न हो। ये कर्म तुम्हारा है, ये धर्म तुम्हारा है, पार्थ मुझ पर छोड़कर आसक्त न हो। मैं उसका सारथी बनना स्वीकार करूं जिसने धर्म का गांडीव हस्त में थामा हो। मैं उसकी प्रत्यंचा बन के धर्म के बाण धारण करूं। मुझ मन में धारण करके मुझ पर ही आसक्त है। मैं क्या कर सकता हूँ? शत्रु शक्तिशाली है, शत्रु को भय नहीं, विलाप नहीं, सख्त से बस में करे। शत्रु के समक्ष कर्म किए बिना पराजय स्वीकार करे। पार्थ कर्म किए बिना पराजय स्वीकार करे। मैं उसके मन का ना सारथी न कर्म पथ का सारथी हूँ। सुनो पार्थ, ये कर्म तुम्हारा है, ये धर्म तुम्हारा है, पार्थ मुझ पर छोड़कर आसक्त न हो। पार्थ, काल पुरुष का राज है, कायरता का त्याग करो। मानव भेष में काल, उस काल रूपों की पहचान करो। पार्थ, मैंने क्या न दिया? बुद्ध, विवेक, सत्य, साहस, स्वयं का मंथन करो, अपने सत्य को पोषित करो। शत्रु के रूप में मानव नहीं, काल है, काल को पहचानो। संस्कृत सभ्यता चेतना में मेरा चिंतन बदलने आए। मानव रूप धर के कलयुग का काल बन के आए। ये कर्म तुम्हारा है, ये धर्म तुम्हारा है, पार्थ मुझ पर छोड़कर आसक्त न हो। ये कलयुग की कहानी नहीं, हर युग की कहानी है। काल का तांडव हर मानव के आंसू की जुबानी है। युग बदला, सतयुग, त्रेता, द्वापर, चल रहा कलयुग, कुछ न बदला। काल के कहर का व्यापी, ये युद्ध तुम्हारा है, ये कर्म तुम्हारा है, पार्थ मुझ पर छोड़कर आसक्त न हो। द्वापर में सारथी बन माधव ने बतलाया है। ये कर्म तुम्हारा है, ये धर्म तुम्हारा है, मानव के रूप में मानव नहीं काल है। पहचानो मेरे प्रिय पार्थ, मानव नहीं वो काल है। सारथी सब जानते थे, अग्रम काल को पहचानते थे। कुटुंब देख, पार्थ ने शस्त्र त्याग दिए, अतीत छल कपट को भूल, मोह करुणा का सागर उमड़ा। मानवता सभ्यता को मिटाकर कौन सा दीप जलाऊंगा, कौन सा दीप जलाऊंगा। संबंधी नहीं होंगे हर्षित, गीत कहाँ गाऊंगा। राज की लालसा नहीं, लव का सागर बनने से डरता हूँ। कुटुंब को दे दो राजपाट में तपस्वी बन जाऊंगा। कायरता के लांछन से न डरता हूँ, पाप के भागी से डरता हूँ। मेरे अस्त्र शस्त्र त्यागने से युद्ध टल जाता है, शांति स्थापित होती है, तो कायरता का दंड भोगने को सज्ज हूँ। सहज